शादी के बाद एक दिन पति पत्नी फुर्सत में बैठे थे। अचानक पति ने पूछा, एक बात बताओ, शादी से पहले तुम्हारे कितने बॉयफ्रेंड थे? पत्नी अंदर गई और एक लिफाफा लेकर आई जिसमें चावल के कुछ दाने और 200 रुपये रखे थे। पति ने पूछा, ये क्या है? पत्नी ने कहा, मैं जब भी कोई बॉयफ्रेंड बनाती थी तब एक चावल का दाना इस लिफाफे में डाल देती थी। ये सुनकर पति ने चावल के दाने गिने, कुल 7 निकले। पति फुर्सत में बोला, सिर्फ 7 हैं, कोई बात नहीं, आजकल इतने तो हर लड़की के होते हैं, लेकिन ये 200 रुपये किस लिए रखे हैं? पत्नी ने बोली, 4 किलो चावल बेच दिए थे, ये इसी का पैसा है। एक दिन बच्चा ने पापा से पूछा, पापा मर्द किसे कहते हैं? पापा ने जवाब दिया, मर्द उस ताकतवर इंसान को कहते हैं जो घर पर हुकूमत करता है। इसे सुनकर बच्चा ने बोला, पापा मैं भी बड़ा होकर मम्मी की तरह मर्द बनूंगा।